दोस्तों कैसे हैं आप लोग। आज की इस वीडियो में हम ये रूम हीटर को रिपेयर करके आपको दिखाएंगे। ये समर विंग का है दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम ये है कि आपको यहाँ से सीरीज़ पर लगा के आपको टेस्ट करके दिखाते हैं इसमें क्या दिक्कत और क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे पावर दिए और यहाँ से स्विच ऑन करेंगे। देख रहे हैं दोस्तों, इसमें जो कट की आवाज़ आ रही है दोस्तों, यही प्रॉब्लम है और दिक्कत है दोस्तों। अगर आपके रूम हीटर में ये प्रॉब्लम है तो आप ऐसे वीडियो देखकर आसानी से ठीक कर सकते हैं। कहीं ले जाने की ज़रूरत नहीं है, घर पर ठीक कर सकते हैं। आप केवल 20 रुपये में ठीक कर सकते हैं। तो इस ब्लेड को हम यहाँ से खोलेंगे, ऊपर स्क्रू होता है, खोल के ही और इस जो पंखी है यहाँ से निकाल लेंगे ब्लेड को। और इसको आपको दिखा रहे हैं यहाँ से। ये ब्लेड दोस्तों क्रैक है, यहाँ टूटा हुआ है, ये टूटा हुआ है। ये चिपका के काम तो चल जाएगा मगर परफेक्ट नहीं है। इसमें नया लगाना बेहतर है दोस्तों। ये बाज़ार में आपको 20 रुपये का मिल जाएगा। ये नया वाला इसमें लगा देंगे, पुराना वाला चिपका के काम चल जाता मगर कभी भी वो फंसेगा ब्लेड तो आपका मोटर वो ये नीचे का जो घूमता है वो जल जाएगा और काफ़ी खर्चा हो जाएगा। तो इससे अच्छा है कि आप 20 रुपये में इसको लगा के ठीक कर लें। और ये ऊपर स्क्रू लगा के इसको यहाँ पे टाइट कर लेंगे। स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कर लें ताकि ब्लेड हिले ना। इसको टाइट करके दोस्तों आपको टेस्ट करके दिखाते हैं। दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको बराबर मिलती रहे। यहाँ से ऑन कर दिए, देख रहे हैं दोस्तों, बिल्कुल आवाज़ गायब, बिल्कुल ओके। तो इस तरह से आप अपने रूम हीटर की जो ब्लेड है आवाज़ कर रहा है, पत्ती टूट जाए, आसानी से बदल सकते हैं। कहीं जाने की ज़रूरत नहीं दोस्तों, घर ही पर ये ठीक कर सकते हैं। ऊपर का ये कवर लगा के दोस्तों इसको अच्छी तरह से बैठा देंगे। जो आगे जो नेट है, जाली है, उसको बराबर लगा के इसको बैठा लेंगे। और इसमें इधर 2 स्क्रू होता है और पीछे 2 स्क्रू होता है, ये दोनों टाइट कर लेंगे। ये ओके हो गया दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी तो प्यार कम कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दिया, शेयर कर दिया। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।